चल रेडी। हाय फ्रेंड, आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं बोट स्टोन 1200, जिसका अनबॉक्सिंग हमारे मित्र राहुल वर्मा करेंगे। ये हमने अमेज़न से ख़रीदा है। मंगा रहे थे रेड कलर, ले लिए। हमारे पास ब्लू आया है। रेड कलर का डिलीवरी और का टाइम थोड़ा ज़्यादा था। हमारे राहुल भाई तो बहुत खुश हैं, देख देख के दिल में गार्डन बज रहे हैं। करके निकालो। बहुत मस्त ब्लू कलर। क्वालिटी इसके साथ आपको स्ट्रैप भी मिल जाती है, जो अच्छी क्लासिक क्वालिटी का है। गुड। और हाँ, अच्छा ही है जैसे समझो। लेंथ दिखा उसका। ये है USB टाइप C। इसके साथ ऑक्स केबल भी मिलता है। इसका लेंथ आप देख लीजिए, 1 मीटर होगा, 1 मीटर है। ऑक्स केबल है। इसको रखते हैं साइड में। यूजर मैनुअल प्रो कोड दिखा। ये है डॉक्यूमेंट, जिसको बाद में हम पढ़ेंगे कभी फुर्सत में। ये है वारंटी कार्ड भी इसमें साथ में दिया है, प्लस एक स्टिकर भी होगा इसमें। ये निकली हमारी बोट स्टोन 1200। एक हफ्ते तो इसे उठा ही नहीं सकते हो भाई लोग, बहुत हैवी है, लगभग 2 kg का। मस्त। ब्राउन कलर मस्त रहा था ना। लेके चलो तो। इसमें ऑक्स प्लस USB पेन ड्राइव लगा के बजा सकते हैं, प्लस टाइप C चार्जर भी दिया हुआ है। ये है पावर बटन, इसको प्रेस करने पे चालू हो जाएगा ये।